हेलो गाइस, वेलकम टू टेकी यासर यूट्यूब चैनल। और गाइस 15,000 रुपए में 5G स्मार्टफोन हमें इंडिया में कब देखने को मिलेगा, एज वेल एज Realme 8 Pro इंडिया में कब लॉन्च होने वाला है, Redmi Note 10 का 5G वेरिएंट इंडिया में लॉन्च क्यों नहीं हुआ और लॉन्च होगा तो कब तक लॉन्च होगा, ऐसे धमाकेदार क्वेश्चन आपने मुझसे कल कमेडी पोस्ट पे पूछे थे। तो गाइस Q&A के एपिसोड नंबर 169 में आप सभी का स्वागत है। गाइस आपके गर्मा गर्म क्वेश्चंस का गर्मा गर्म रिप्लाई देने वाला बिल्कुल दिल से ऑनेस्टी के साथ में। तो कर देना वीडियो को लाइक, वीडियो का लाइक का टारगेट रखता हूं 3000 लाइक्स का। आई होप कि आप कर दोगे। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछते हैं, यहाँ पर शानू मौर्या ये बोलते हैं हेलो ब्रदर आई आस्क, मतलब ये पूछ रहे Realme 7 Pro को परचेस करूं या Redmi Note 10 Pro को। तो मेरे हिसाब से आज की डेट में आपको Redmi Note 10 Pro को परचेस करना चाहिए। 16-17 हजार रुपए की रेंज में मेरे हिसाब से ओवरऑल बेटर स्मार्टफोन है एज कंपेयर टू Realme 7 Pro से। नेक्स्ट पूछ रहे यहाँ पर युवराज ये बोलते हैं हेलो ब्रदर आई वांट टू आस्क दैट डू यू एंजॉय Realme एंड Xiaomi फाइट, डू यू एग्री दैट दे लॉन्च प्रोडक्ट एट एग्रेसिव प्राइस। डेफिनेटली Realme और Xiaomi भाई एग्रेसिव प्राइस पॉइंट पे लाते हैं एंड उसकी वजह से बाकी के ब्रांड्स भी यहाँ पर जो आप बोल सकते हो थोड़ा डर के जो है कम प्राइस पॉइंट पे हमें स्मार्टफोन देने की कोशिश करते हैं। एंड आई रियली एंजॉय दैट फाइट, क्योंकि अगर फाइट करेंगे तभी हम सब कस्टमर का यहाँ पर फायदा होगा। फाइट नहीं करेंगे, सबके सब महंगा लॉन्च करेंगे, तब तो यार मतलब 10,000 का फोन हमें 15,000 रुपए में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछते हैं आदित्य ओझा ये बोलते हैं हाउ आर यू, आई एम प्रीटी गुड, आप कैसे हो मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। और ये बोले लव योर ऑनेस्ट ओपिनियन। और ये दो क्वेश्चन पूछे। पहला क्वेश्चन है बेस्ट मोबाइल अंडर 12,000, मैंने इसके ऊपर कल वीडियो बनाया था। पोको M2 Pro बेस्ट है 12,000 रुपए में और Redmi Note 10 जो कि एमोलेड वाला वेरिएंट आया है। दोनों स्मार्टफोन में से कोई भी स्मार्टफोन ले लो, आपके पैसे बर्बाद नहीं होंगे। नेक्स्ट पूछ रहे हैं यहाँ पर ऑनेस्ट ओपिनियन अबाउट Mi Note 10। जैसे कि मैंने आपको बताया Redmi Note 10 12,000 रुपए में काफी बढ़िया स्मार्टफोन है। वैसे इसकी अनबॉक्सिंग डेफिनेटली पहले फ्लैश सेल में परचेस करके मैं करने वाला हूँ। नेक्स्ट पूछ रहे हैं यहाँ पर निखिल सवला ये बोलते हैं यासर भाई कैसे, हाउ आर यू, मैं बहुत ही बढ़िया, आप कैसे मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। ये बोल रहा है Realme 8 सीरीज 8 Pro मतलब कब आएगा, बेसिकली ये पूछ रहे हैं स्पेक्स वगैरह क्या होंगे। तो 8 Pro की मैंने कल वीडियो डाला था, स्पेक्स वगैरह जो लीक हो गया है तो उसके बारे में बताया था, नहीं देखे चैनल पे चेकआउट कर लेना। वैसे लॉन्च की अगर हम बात करें तो बताया जा रहा है 3rd या 4th वीक ऑफ मार्च में आपको इंडिया में देखने को मिल सकता है। एंड नेक्स्ट पूछ रहे पोको F2 या F3 कब आएगा, तो ये मार्च की लास्ट वीक या आप बोल सकते हो आपका जो है अप्रैल की 1st या 2nd वीक में देखने को मिल सकता है। एंड ये बताया जा रहा है Redmi K40 का यहाँ पर रीब्रांड होकर इंडिया में लॉन्च हो सकता है। एंड लास्ट पूछ रहे हैं यहाँ पर OnePlus 9e या R, ये डेफिनेटली ये स्मार्टफोन आपको मार्च के महीने में देखने को मिलेगा। प्रीमियम मिड रेंज कैटेगरी के स्मार्टफोन यहाँ पर रहने वाला है। नेक्स्ट पूछ रहे हैं यहाँ पर मोहम्मद अफजल बियाबानी ये बोलते हैं भाई आप यूट्यूब से मंथली 1 लाख अर्न करते हो क्या, प्लीज टेल मी ब्रो, बिग फैन। यार 1 लाख अगर अर्न करता ना तो क्या बात होती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर मैं मेरी अर्निंग की बात करूं तो कभी इतना हो जाती है कि Samsung Galaxy F62 स्मार्टफोन परचेस कर सकता हूं, कभी X7 वाली हो जाती है, कभी X7 Pro वाली रहती है। मतलब एक जैसी अर्निंग बिल्कुल भी नहीं रहती है, कभी ऊपर जाती है नीचे जाती है, ठीक ठाक है। 1 लाख यार बहुत ज्यादा हो चुका है। और अगर उतना हो जाता है तो हर एक मोबाइल की जो है मैं आपको अनबॉक्सिंग एंड रिव्यूज देने की कोशिश करूंगा। होप सो, दुआ करना कि 1 लाख भी कभी ना कभी हो जाए। नेक्स्ट यहाँ पर पूछ रहे हैं यूट्यूब स्टूडियोज बोलते हैं लव योर कंटेंट, थैंक्स फॉर लविंग माय कंटेंट भाई। बोलते हैं प्लीज टेल मी विच इज द बेस्ट फोन आई कैन बाई अंडर 15,000 फॉर स्टूडेंट। तो मैं बोलूंगा Redmi Note 10 Pro जो 16,000 रुपए वाला वेरिएंट है बेस्ट है, या आप बोल सकते हो थोड़ा बढ़ा सकते हो 17,000 रुपए में 628 इज द बेस्ट ऑप्शन। यस डेफिनेटली 2 से 3 साल आराम से आप निकाल सकते हो, चाहे आप स्टूडेंट हो या नॉर्मल यूजर हो। नेक्स्ट पूछ रहे हैं यहाँ पर इबू गेमर्स ये बोलते हैं क्या आपकी शादी हो गई है, यस डेफिनेटली हो गई है। एंड ये पूछते हैं एक ऐप को देखकर मुझे भी लगता है कि मैं भी आप जैसा ऑनेस्ट यूट्यूबर बन जाऊं, डेफिनेटली ट्राई करो। अगर आपके पास पैशन है तो डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। बोलते शाहरुख और सलमान, तो ऑफकोर्स शाहरुख। और ये बोलते PUBG और फ्री फायर, तो डेफिनेटली PUBG। बिरयानी और भंगार खाना वो सेकंड वाला ऑप्शन मुझे पता नहीं, लेकिन बिरयानी। और नेक्स्ट पूछ रहे इंडिया में फिर से मुंबई के जैसा लॉकडाउन होगा क्या, नहीं मुझे नहीं लगता। हाँ नाइट वाला कर्फ्यू या लॉकडाउन रह सकता है, पूरे दिन वाला जो होता है वो अभी फिलहाल के लिए मुझे नहीं लगता होगा। वैक्सीन वगैरह देना स्टार्ट कर दिए तो कोई इतनी दिक्कत की बात नहीं है। नेक्स्ट पूछ रहे हैं यहाँ पर सचिन सिंह ये बोलते हैं भाई मुझे एक ऐसा मोबाइल बताओ जो कि 5G हो, सस्ता भी हो, एमोलेड डिस्प्ले भी हो। क्या Realme 8 Pro 5G पे आएगा, बिकॉज नोट सीरीज तो फालतू काम कर दिया, 4G देके आप सजेशन दे। देखो वेट कर लो, Realme 8 Pro का 4G वेरिएंट आएगा जिसके ऊपर मैंने कल वीडियो में आपको बताया था 720G वाला। मे भी 5G वेरिएंट अलग से वो लोग लॉन्च कर दे 750G के साथ में, तो मैं बोलूंगा वेट करना बनता है। आप बोल सकते हो
मार्च के एंड तक के वेट करो, कुछ ना कुछ आपको ये जो है फीचर्स के साथ में स्मार्टफोन देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट पूछ रहे हैं यहाँ पर तनिष्क एडिट्स, ये बोलते हैं प्लीज पिक माय कमेंट Redmi Note 10 Pro वर्सेस Redmi Note 10 Pro Max में से कौन सा लूं, आप जो बोलेंगे वही लूंगा, लव फ्रॉम MP। टू फ्रॉम मुंबई। एंड इसके ऊपर मैंने परसों के दिन वीडियो बनाया था, डिटेल में समझाया कि कौन सा बेस्ट है। यहाँ पर शॉर्ट में अगर आपको बोलूं तो मैक्स लेने की जरूरत नहीं है, 3000 रुपए एक्स्ट्रा पे क्यों करोगे 108 मेगापिक्सल कैमरे के लिए, 64 मेगापिक्सल ज्यादातर लोगों के लिए, नॉर्मल पीपल के लिए मोर देन इनफ हो जाएगा। तो 16-17 हजार रुपए वाला वेरिएंट परचेस करो, 19-20 हजार रुपए सेम फोन के लिए हल्के से यहाँ पर बेटर कैमरास के लिए देने की जरूरत नहीं है। Redmi Note 10 Pro का जो 6128 वाला वेरिएंट 17,000 रुपए में आएगा, सबसे बेस्ट डील है। और कलर जो आपको लेना है अपनी पसंद के हिसाब से ले सकते हो। नेक्स्ट पूछ रहे हैं यहाँ पर यशराज चौहान, ये बोलते हैं भाई आपके सजेशन से मैंने पोको C3 लिया था, अब मुझे एक कैमरा फोन चाहिए सेल्फी के लिए अंडर 12K, कीप ग्रोइंग भाई। तो यार 12,000 रुपए में मैं बोलूंगा अगेन पोको M2 Pro ले सकते हो या Redmi Note 10, दोनों में से कोई भी ले लो। सेल्फी कैमरा डिसेंट इनफ आपको मिल जाएगा। वैसे आप एक्सट्रीम लेवल की सेल्फी अगर आपको चाहिए तो 12,000 रुपए में मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी स्मार्टफोन बहुत अच्छी सेल्फी देता है। ये दोनों में से कोई ना कोई स्मार्टफोन ले लो, सेल्फी डिसेंट इनफ आपको देखने को मिलेगी। ओवरऑल ऑलराउंडर के हिसाब से काफी बढ़िया स्मार्टफोन है। नेक्स्ट पूछ रहे हैं यहाँ पर क्लास 7, ये बोलते हैं Redmi Note 10 Pro Max को Realme 8 Pro बीट कर पाएगा क्या? बाय द वे 8 Pro कब लॉन्च होगा? तो 8 Pro Realme 8 Pro जो है आपको मार्च की 3rd या 4th वीक तक के बताया जा रहा है देखने को मिल सकती है। एंड Redmi Note 10 Pro Max को बीट करना Realme 8 Pro के लिए काफी दिक्कत की बात है। हाँ, अगर 5G लाए तब ऊपर नीचे यहाँ पर रह सकता है, लेकिन अगर 4G के साथ में लाते हैं तो मेरा नहीं ख्याल जो Realme की सीरीज 8 सीरीज Redmi Note 10 सीरीज को बीट कर पाएगी। जो मुझे ऑनेस्टली लगा, मैं सोचा आप लोगों के साथ में शेयर कर दूं। एंड हाँ गाइस, आगे बढ़ने से पहले अगर तक हमारा ऑनेस्ट कंटेंट पसंद आ रहा है, वीडियो को लाइक नहीं करो, लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार आया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि ऐसे ही गर्मा गर्म लेटेस्ट ऑनेस्ट कंटेंट जो है मैं आप तक के सबसे पहले पहुंचा पाऊं। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछते हैं डियाब्लो, ये बोलते हैं सर मेरा क्वेश्चन ये है कि बेस्ट फोन अंडर 25K नेक्स्ट मंथ में लेना है, तो मैं बोलूंगा पोको F3 F2 जो भी नाम से जो रीब्रांड होकर K40 का आने वाला है उसका वेट कर लो, वेट करना तो बनता है। नेक्स्ट यहाँ पर द मोरेरेज, ये बोलते हैं मोटोरेज, ये बोलते हैं सर इन 15K 5G स्मार्टफोन विल कम इन May June व्हेन मोटोरोला Ibiza और G50 इज गोइंग टू लॉन्च। देखो मोटोरोला के दो मॉडल के आपने नाम लिया, मुझे पता नहीं इंडिया में कब लॉन्च होगा, थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन 15,000 रुपए में मई या जून तक डेफिनेटली जो है आपको 5G स्मार्टफोन मिलेगा। Redmi, Realme या मोटोरोला, ये 3 ब्रांड का तो मैं बोल सकता हूँ एक ना एक स्मार्टफोन आपको 15,000 रुपए के अंदर 5G देखने को मिल सकता है। Redmi Note 10 5G भी आ सकते हैं पोको की ब्रांडिंग के साथ में, Realme का भी कोई स्मार्टफोन आपको 5G वाला मिल सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर पूछ रहे हैं टेक्निकल मन, ये बोलते हैं कैसे हो सर जी, पहचाना क्या? मैं बहुत ही बढ़िया, आप कैसे मुझे बताना नीचे कमेंट्स में, डेफिनेटली पहचाना। और ये बोलते हैं बेस्ट गेमिंग फोन अंडर 20K, बाय द वे लव योर वीडियोस, कीप इट अप एंड थैंक्स फॉर पिकिंग माय क्वेश्चन एवरी टाइम। ओके और ये 20,000 रुपए में बेस्ट गेमिंग स्मार्टफोन Realme X7 देख सकते हो। Redmi Note 10 Pro वगैरह में भी काफी बढ़िया गेमिंग हो जाएगी, लेकिन अगर आप अपने बजट को 25,000 रुपए तक एक्सटेंड कर सकते हो तो iQ3 वापस से फ्लिपकार्ट के सेल में 25-24,000 रुपए तक के मिल जाएगा। अगर 4-5 हजार बढ़ा के ले सकते हो और आपको अमेजिंग एक्सट्रीम लेवल पे गेमिंग करना है तो iQ3 तो लेना बनता है गेमर्स के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर पूछ रहे हैं सूरज कुंबरे, ये बोलते हैं हेलो सर, आई सी योर ऑल वीडियोस, थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियोस भाई। और ये बोलते हैं मेरा बजट 16K का है, Redmi Note 9 Pro Max लूं या Redmi Note 10 Pro लूं? प्लीज पिक माय क्वेश्चन, आई लव योर ऑनेस्ट ओपिनियन। थैंक्स फॉर लविंग माय ऑनेस्ट ओपिनियन भाई। एंड Redmi Note 9 Pro Max लेने की जरूरत नहीं है। Redmi Note 10 Pro जो है रेगुलर वाला जो 16-17 हजार रुपए मिल रहा है वो फार बेटर है एज कंपेयर टू Redmi Note 9 Pro Max से। तो ऑफ कोर्स जो 10 सीरीज का स्मार्टफोन आज की डेट में आपको परचेज करना चाहिए। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछते हैं अभिषेक, ये बोलते हैं Redmi Note 10s और Redmi Note 10 5G क्यों नहीं आया इंडिया में, और Realme 8 सीरीज कब तक आएगा, एंड क्या Redmi Note 10 सीरीज का फर्स्ट सेल में पहले आ जाएगा Realme 8 सीरीज? तो बहुत ही धमाकेदार क्वेश्चन इन्होंने 2 से 3 पूछ लिए। सबसे पहले Redmi Note 10s और Redmi Note 10 5G BIS सर्टिफिकेशन वेबसाइट पे लिस्ट हो चुका है। आपको अभी बहुत ही जल्दी जो है इंडिया में दोनों ही स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे। Redmi की ब्रांडिंग के साथ में आने की चांसेस कम है, लेकिन पोको के रीब्रांड के साथ में आने के चांसेस ज्यादा है, इसलिए मुझे लगता है कि ये लोग ने इंडिया में अभी फिलहाल के लिए लॉन्च नहीं करे। तो यस, दोनों स्मार्टफोन आएगा लेकिन पोको की ब्रांडिंग के साथ में मिल सकता है। एंड बात रही यहाँ पर Realme 8 सीरीज, जैसे कि मैंने आपको बताया 3rd या 4th वीक ऑफ मार्च तक के इंडिया में देखने को मिल सकती है। एंड Redmi Note 10 का जब पहला फ्लैश सेल 16, 17, 18 मार्च में जो रहने वाला है उससे पहले ही
जो है आपको Realme 8 सीरीज की धमाकेदार लॉन्च डेट वगैरह पता लग जाएगी, इतना तो मैं कंफर्म कह सकता हूँ। तो वेट करो इसके सेल आने तक कि आपको कुछ ना कुछ और बढ़िया सी स्मार्टफोन की डिटेल्स देखने को मिलेगी। नेक्स्ट यहाँ पर पूछ रहे हैं आदित्य सुमय यागी, ये बोलते हैं हाई भाई कैसे हो, मैं बहुत ही बढ़िया, आप कैसे, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। ये बोल रहे लव यू फ्रॉम हैदराबाद, डज हैविंग एमोलेड रिड्यूस फोन ओवरऑल वेट टू, एज वी हैव सीन इन Note 10 Pro series weight is less compared to Redmi Note 9 despite having some same battery। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन पूछे हो। देखो एमोलेड डिस्प्ले डेफिनेटली जो आप बोल सकते हो पतला रहता है, लाइट वेट रहता है एज कंपेयर टू आईपीएस डिस्प्ले से, तो वहां पर थोड़े जो आप बोल सकते हो हल्के से जो डिफरेंस आ जाता है, लेकिन मेजर डिफरेंस नहीं आता डिस्प्ले से। लेकिन आपका जो ओवरऑल फोन का जो स्ट्रक्चर है, जो बैक में जो ग्लास मटेरियल इस्तेमाल करा गया है, जो फ्रेम में चीजें लगाई गई है और इंटरनल जो सारी जो मदरबोर्ड पे जो सारी चीजें है उसमें मेन वेट यहाँ पर बनता है कैमरा सेंसर्स वगैरह का, तो वो चेंजेस करेगा Redmi Note 9 सीरीज में, 10 सीरीज में। तो वो यहाँ पर बहुत सारी जो है फैक्टर पे यहाँ पर डिपेंड करता है क्या कुछ यहाँ पर लगाया गया है। सिर्फ डिस्प्ले से ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, हल्का सी फर्क पड़ेगा वेट में, लेकिन बाकी की जो सारी चीजें यहाँ पर फोन के अंदर लगाई गई है तो उससे फोन को यहाँ पर लाइट वेट और हैवी वेट यहाँ पर बनाया जाता है। तो ये था यहाँ पर इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर टेक इंडिया, ये बोलते हैं भाई मेरे 3 क्वेश्चन है प्लीज पिक कर लेना। Realme 8 Pro में क्या स्पेसिफिकेशन होगा और कब तक लॉन्च होगा? तो लॉन्च तो मैंने आपको 2 से 3 बार ऑलरेडी बता चुका हूँ। एंड स्पेक्स की बात करें तो 720G ये आपको जो है 4G वाले वेरिएंट्स में देखने को मिल सकता है। अगर 5G आता है तो Dimensity 800U या 750G वाला चिपसेट मिल सकता है। और ये बोल रहे हैं Moto G100 का ओके, जो Moto Edge S जो है कब आएगा? स्नैपड्रैगन 870 वाला 22 मतलब अंडर 25,000 रुपीज। तो ये अभी फिलहाल के लिए कोई भी ऑफिशियल न्यूज नहीं आई है। आई होप सो कि मोटोरोला वाले इसे जल्दी लॉन्च करे, अप्रैल तक के में भी शायद आपको देखने को मिल जाए। एंड नेक्स्ट पूछ रहे अगर 50K का बजट है तो हमें iOS प्लेटफॉर्म या एंड्रॉइड चूज करना चाहिए? देखो यार टोटली आप पे डिपेंड करता है। अगर आपको एकदम खुले जगह पे यहाँ पर इस्तेमाल करना अपने फोन को तब आप एंड्रॉइड की तरफ जा सकते हो, लेकिन अगर आपको रिस्ट्रिक्शन वाली यूआई में रहना है तब iOS के साथ में जा सकते हो। ये पर्सनल चॉइस है, 50,000 है या 1 लाख का बजट है, ये टोटली आप पे डिपेंड करता है। अब मैं पर्सनली लूंगा तो डेफिनेटली मैं जो है एंड्रॉइड के साथ में जाऊंगा एज कंपेयर टू iOS से। नेक्स्ट पूछ रहे हैं यहाँ पर अकील रजा अंसारी, बोलते हैं ब्रो मेरा क्वेश्चन ये है कि अभी तक Redmi Note 10 सीरीज की किसी ने भी फोन ने अनबॉक्सिंग नहीं की, किसी भी टेक यूट्यूबर ने। तो भाई एम्बार्गो में है, अभी Redmi वाले लोग ने उनको यहाँ पर जो है अनबॉक्सिंग करने मना करके रखे। जब भी एम्बार्गो की जो डेट होगी, टाइमिंग होगी, लाइन से आपको यहाँ पर जो है सारे अनबॉक्सिंग सारे चैनल्स पे देखने को मिल जाएगी। हमारे चैनल पे वो टाइम तो नहीं मिलेगी, जब पहले फ्लैश सेल में मैं परचेज करूंगा तभी आपको जो अनबॉक्सिंग और अपने ऑनेस्ट ओपिनियन जो आप लोग के साथ में शेयर कर पाऊंगा। नेक्स्ट पूछ रही है यहाँ पर कुपवारा जूनियर्स, बोलता है Samsung S62 वर्सेस Redmi Note 10 Pro Max, which one I should buy? Love from Kashmir, India. Love to from Mumbai. एंड मेरे हिसाब से Redmi Note 10 Pro Max के साथ में मैं जाता। S62 अगर आपको Samsung की ब्रांड वैल्यू, नॉक सिक्योरिटी और बड़ी बैटरी वाला स्मार्टफोन चाहिए तब देख सकते हो। अदरवाइज ऑलराउंडर के हिसाब से ओवरऑल सारे फीचर्स देखते हो एंड प्राइस पॉइंट देखते हो तो Redmi Note 10 Pro मेरे हिसाब से अंडर 20,000 रुपीज में बेस्ट है एज कंपेयर टू Galaxy F62 से। नेक्स्ट पूछ रहे हैं यहाँ पर अर्जुन मजुमदार, ये बोलते हैं ब्रो मेरा Redmi Note 10 Pro Max और Redmi Note 10 Pro के कैमरे में कितना डिफरेंस हो सकता है और क्या मुझे Redmi Note 10 Pro खरीद लेना चाहिए अगर 3 साल तक के यूज करना हो? 20,000 मेरे लिए बहुत मायने रखता है। प्लीज पिक माई क्वेश्चन, लव यू सो मच। लव यू टू भाई। एंड यस डेफिनेटली Redmi Note 10 Pro आप 17,000 रुपए वाला वेरिएंट डेफिनेटली परचेज कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एंड कैमरा यार मैंने अभी टेस्ट आउट नहीं करा हूं, जब मेरे पास फोन आ जाएगा तो डेफिनेटली आपको बता दूंगा। लेकिन एक चीज कह सकते हो, ज्यादा बहुत मेजर डिफरेंस नहीं रहेगा, थोड़ा बहुत है, लेकिन नॉर्मल पब्लिक के लिए तो 64 मेगापिक्सल मोर देन इनफ है। एंड Redmi की ऑप्टिमाइजेशन हमने पहले भी 64 मेगापिक्सल के साथ यूज कर चुके हैं, दिक्कत की बात नहीं है। और 3 साल 128GB वाला वेरिएंट अगर आप ले ले तो 17,000 रुपए वाला आराम से चल जाएगा, डेफिनेटली ले सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर पूछ रहे अविनाश यादव, ये बोलते हैं हेलो यासिर भाई कैसे हो? मैं बहुत ही बढ़िया, आप कैसे, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। बोलते भाई Samsung इज नॉट गिविंग 4G प्लस कैरियर एग्रीगेशन इन देयर ऑल स्मार्टफोन, दोनों की आपस में दुश्मनी है क्या? दुश्मनी तो नहीं है, कॉस्ट कटिंग करते हैं, पता नहीं क्यों नहीं देते। सैमसंग है जनरली जो अपने मिड रेंज में और फ्लैगशिप में डिफरेंस करने की कोशिश करता है, फ्लैगशिप में सारे फीचर देते हैं, मिड रेंज में कुछ ना कुछ काट देते हैं, तो ये चीज नहीं करना चाहिए जो कि सैमसंग करता है, कॉस्ट कटिंग है टोटली। और नेक्स्ट पूछ रहे हैं यहाँ पर भाई मैं यूपी के विलेज में रहता हूँ, आई वॉन्ट टू बाई Redmi Note 10 Pro फॉर 3 to 4 years, 4G बंद तो नहीं होगा ना जब तक? बिल्कुल भी नहीं होगा, 4G फोन आज की डेट में ले सकते हो, आगे चल के 5 साल जो है आराम से यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। 4G नेटवर्क आराम से
से 5 साल तो एटलीस्ट रहने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पर पूछते हैं एवोकाडो, ये बोलता है रेडमी नोट 10 कैसा रहेगा, मैं प्रायोरिटीज कैमरा इन लो बजट। डेफिनेटली 12,000 रुपए की रेंज में आपको ओवरऑल अच्छा स्मार्टफोन देखने को मिल रहा है। और ये पूछ रहे हो और फ्लिपकार्ट का नेक्स्ट सेल कब आएगा। बाय द वे लव योर ऑनेस्ट कंटेंट, थैंक्स फॉर लविंग माय ऑनेस्ट कंटेंट भाई। और सेल की अगर हम बात करें तो अभी 2 दिन में यहाँ पर फ्लिपकार्ट का कार्निवल सेल यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है, तो उसके ऊपर वैसे भी मैं वीडियो बना के आपको बता दूंगा। तो गाइस ये सारे धमाकेदार क्वेश्चन थे जो कि आपने मुझसे कल कॉमेडी पोस्ट पे पूछे थे। आई होप सो कि मैंने सारे सवालों के जवाब दे दिया हूँ। कोई क्वेश्चन छूट गया, कोई क्वेश्चन रह गया या कोई क्वेश्चन अभी के अभी अगर आपके माइंड में आए तो बेझिझक होकर नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं सारे क्वेश्चन का रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। सो गाइस आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। एंड गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगले किसी वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू।